अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में एक लिंक दे दूंगा आपको। आपने उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक स्टार्ट का ऑप्शन शो होगा। स्टार्ट पे आपने क्लिक कर देना है। फिर इस तरह का आपके सामने मैसेज शो हो जाएगा, ये वाला जो मेरे सामने शो हो रहा है। अगर ये नहीं शो होता तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है, इस जगह पे। ठीक है, अगर मैसेज शो हो जाए तो आपने यहाँ लेट्स गो पे क्लिक कर देना है, जैसे जहाँ मर्ज़ी करते। अभी आपके सामने ओपन हो रहा है। ये बूट भी सेम कॉपी है, समझो जैसे आपने डॉग्स पे आप काम किया है ना, माइनिंग की है, तो सेम उसी तरह का ये भी एयर ड्रॉप है। ये देखें जी, वाओ लेट्स गो पे क्लिक करूँगा मैं। ये थोड़ा सा वेरिफिकेशन करेगा। कंटिन्यू पे क्लिक कर दूँगा। ये टेलीग्राम का आपको दौरानिया बताएगा कि आपने कितना अर्सा यूज़ किया है, और नीचे अकाउंट नंबर आपका शो कर देगा। कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। ये 888 टोकन जो है वो मुझे गोट्स के मिल चुके हैं। ये टेलीग्राम के अरसा पे डिपेंड करता है कितना अरसा आपने यूज़ किया है। कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। गोट इज़ शेकिंग हैंड्स विद बिटगिट वैलेट, कनेक्ट बिटगिट वैलेट एंड स्नैक 5000 टोकन। तो ये आपके पास बिटगिट वैलेट मैंने आपको बनवाया था कि आप बिटगिट वैलेट डाउनलोड कर लें, तो उसके साथ इसको कनेक्ट भी करना है। ठीक है, ये मैं अभी फ़र्स्ट टाइम ये मिशन भी कर लेता हूँ डायरेक्ट। अच्छा, अभी वो मिशन नहीं हो पा रहा, तो बाद में कर लेंगे। यहाँ पे ये देखें ऑप्शन आ चुका है कनेक्ट वैलेट का, तो आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको बता रहा है कि आप टेलीग्राम वैलेट वाला कर सकते हैं या टोन कीपर, तो मैं टोन कीपर वाला करूँगा। कनेक्ट कर दूँगा। ये देखें जी, डन हो चुका है। ओपन कर लेता हूँ। अभी शो नहीं हुआ। ये देखिए मेरे टोकन भी बढ़ चुके हैं। 1000 टोकन वैलेट कनेक्ट करने पे मुझे मिल चुका है। अच्छा, बाकी ये इनके मिशंस चल रहे हैं। व्यू ऑल पे क्लिक करते हैं तो ये दो चीज़ें हैं। एक तो ये कह रहा है प्ले करें, फ्लिपिंग है कोई, हेड्स टेल का कोई हिसाब किताब है। ये यहाँ पे आपने कौन सा करना है, ये आप जो भी करना है, हेड करना है या टेल करना है, ये आपने क्लिक कर देना है और फ्लिप पे आपने क्लिक कर देना है। अभी ये नहीं हो रहा, आई थिंक इसमें थोड़ी सी अपडेट आएगी। अच्छा, ये ना आपने टोकन भी यहाँ से कटवाने हैं, तो देन ये काम होगा। ठीक है, जिसकी मर्ज़ी करे वो ये खेले, जिसकी मर्ज़ी ना करे वो ना खेले। तो यहाँ पे भी कुछ टोकन जो है वो आपने दे के ये बेट लगानी होती है, तो इस तरह ये आपका टोकन जो है वो ज़ाया भी हो सकते हैं, आप जीत भी सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं इसको रहने देता हूँ। तो तमाम लोग इसको भी ज्वाइन करें। डॉग का आपने देख लिया है, ये चीज़ें होती हैं ज्वाइन कर लेनी चाहिए। बाकी थोड़ा सा टाइम लगता है इनको लिस्ट होने पे, तो आप इस चीज़ से ना घबराया करें। ठीक है, थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।